दोस्तों, ये है हायर कंपनी का 32 इंच एलईडी टीवी। इसका प्रॉब्लम है साउंड क्रैक आ रहा है, मतलब फटा हुआ साउंड आ रहे हैं। आप लोग सुन पा रहे हैं क्रैक साउंड। अब मैं इसका रिपेयरिंग शुरू करूँगा। ये सेट का बैक कवर खोलना है। इसका मॉडल नंबर देखिए LE32K6000B। दोस्तों, मेरे वीडियो अगर आप लोगों की कोई काम आए और पसंद आए तो लाइक और शेयर करना, और हाँ, सब्सक्राइब ज़रूर करना। सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबाना। बैक कवर खोल के देखना है क्या प्रॉब्लम आ रहे हैं, कहाँ से आ रहे हैं। दोस्तों, वीडियो को स्किप मत करना, वरना असली वजह आप लोगों के सामने नहीं आएगा। दोस्तों, ये देखिए, इसका जो ऊपर बिठा हुआ है उसके पेपर पूरी तरह से फट गया। मतलब ये डैमेज हो गया। ये देखिए, कॉइल भी निकल आया। दोनों इस ऊपर इसका खराब है। मैंने इसका ऊपर को चेंज कर दिया। देखिए, दूसरे टाइप का लगाया है। आप आवाज़ सुनिए। नया प्रात है, नई उमंग के नई आस चांगले 8 दिस मंजिरी